हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। आज हमारे पूरे 1000 सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं, तो इस वजह से हमने सोचा एक वीडियो आपको बना दिया जाए। बहुत से भाई लोग कमेंट कर रहे थे कि आपका फार्म कितना बड़ा है और कहाँ पे है, तो उन सबको बताना चाहते हैं। हमारा प्रयागराज यूपी में फार्म, और हमारे फार्म का लेंथ है 130/30 का। इसमें टोटल कंपनी के बच्चे पढ़ते हैं, और इस टाइम हमारा जो रनिंग पे चल रहा है कंपनी, वो 56 से है। 56 से ये हमारा 5वां लाट है, और सभी लाट अच्छे गए हैं। इससे पहले वाला लाट तो और अच्छा गया है। जीसी अपलोड कर देंगे, आप सब देख लीजिएगा। और जो भी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि फार्म से जुड़ी जो भी जानकारी होगी हम आपको शेयर करेंगे, और आप हमको भी बताते रहिएगा, क्योंकि अभी हमको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है फार्म को लेके। अभी 1 साल हुआ है। 1 साल में जितनी भी जानकारियाँ होंगी हम आपको शेयर करेंगे। और जो भी फार्मर भाई का और फार्म बनवाने वाले हैं, 150/28 का मिट्टी गिर चुकी है। बस मान चलिए 2-3 महीने में आपको देखने को वीडियो अपलोड करेंगे, दिखेगा, वो भी फार्म तैयार हो जाएगा। तो रही बात इसमें बच्चा कितने पड़ते हैं, तो 130/30 में टोटल हमको 2500 बच्चे दिए हैं। अभी मार्च का टाइम चल रहा है, थोड़ा गर्मी आ गई है। इससे पहले वाले बैच में हमको कंपनी ने 2800 बच्चे दिए थे, जिसकी जीसी भी हम अपलोड करेंगे आपके पास, तो देखिएगा। और आज हमारे चिक्स को टोटल 24 दिन हो गए हैं, और बॉडी वेट अगर एक्चुअल बॉडी वेट लिया जाए तो 1200 ग्राम पे है। और यूपी साइड में गर्मी पड़ती है, आप लोगों को पता होगा। और दिन में बच्चे चारा नहीं उठा रहे हैं, जो भी उठाते हैं यही मान के चलिए 11 बजे तक चारा उठाते हैं, उसके बाद रात को चारा उठाते हैं। दिन में बिल्कुल बैठे रहते हैं। अभी स्प्रिंकलर भी नहीं चल रहा है। सुपरवाइज़र बोला है स्प्रिंकलर चलाने से CRD आ सकता है, तो इस वजह से अभी स्प्रिंकलर वगैरह को, फैन वगैरह कुछ नहीं चलवा रहा है। तो हम सोच रहे हैं कि मान चलिए 3-4 दिन बाद फैन इसमें लगा देंगे, क्योंकि 36 दिन में इनकी लिफ्टिंग होनी है। देखिए गर्मी के बैच में कितना बॉडी वेट जाता है। और मोर्टेलिटी की बात करें तो आज 24 दिन में हमारा समथिंग 80 के आसपास में है। बुक हमने देखा नहीं है कई दिन से, तो बुक अभी हम बुक भी शेयर कर देंगे आप लोगों को। फार्म से अगर आप बनवाना चाहते हैं तो पहले छोटा सा फार्म बना के एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं उसमें, कि पोल्ट्री लाइन में क्या है, कैसे है, थोड़ी बहुत जानकारी हो जाए, उसके बाद आप फार्म को बढ़ाइए। ये हमारा एक्सपेरिमेंट के हिसाब से एक फार्म बना हुआ था, ताकि फार्म से रिलेटेड जानकारी मिल सके कि हाँ इसमें प्रॉफिट है कि नहीं है। हमारे हिसाब से देखा जाए तो अगर आप मेहनत जिस हिसाब से करेंगे, प्रॉफिट उतना ही आपको मिलेगा। इसमें मेहनत के हिसाब से है प्रॉफिट, ये नहीं कि आप फार्म बनवा दिए और मेहनत नहीं करेंगे तो आपका प्रॉफिट बनता रहेगा। अगर आप आदमी भी रखते हैं तो आदमी रखने में उसमें आपको टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि आदमी का काम सिर्फ ये रहता है कि भूसी की रैकिंग वगैरह और चारा डालना और बीमारियों को आपको समझना रहेगा।